नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल IKB मोटिवेशन पर। दोस्तों, क्या भगवान होते हैं? क्या भगवान के अंदर में हमें आस्था रखनी चाहिए? क्या भगवान के अंदर में हमें विश्वास करना चाहिए? दोस्तों, एक कहानी सुनाता हूँ। एक बार अकबर बीरबल से पूछते हैं, बीरबल क्या भगवान होते हैं? बीरबल कहता है, हाँ महाराज होते हैं, मैं तो विश्वास करता हूँ भगवान में। तो बीरबल, मेरे 3 सवालों का आप जवाब दो। पहला, भगवान अगर हैं तो भगवान रहते कहाँ पर हैं? भगवान अगर हैं तो भगवान को प्राप्त कैसे किया जा सकता है? भगवान अगर हैं तो वो करते क्या हैं? बीरबल सोच में पड़ जाता है, कहता है महाराज मुझे 1 दिन का समय चाहिए, मैं कल आपको इसका जवाब देता हूँ। बीरबल घर चला जाता है, सोचता रहता है कि इसका जवाब क्या दूँ। घर जाता है, बड़ा परेशान होता है। तभी उसका जो बेटा उसको देखता है और कहता है कि पिताजी क्या हुआ? तो पिताजी बोलते हैं कि महाराज ने मेरे से 3 सवालों के जवाब मांगे हैं और मुझे कल पूरी सभा के अंदर में उनका जवाब देना है। तो बेटा पूछता है कि पिताजी ऐसे कौन से सवाल हैं, आप मुझे बताएं। ये 3 सवाल हैं कि भगवान रहते कहाँ हैं, भगवान को कैसे प्राप्त किया जा सकता है, भगवान करते क्या हैं। ये तीनों सवालों का जवाब मुझे कल भरी सभा के अंदर में देना है। तो उसका बेटा बोलता है कि पिताजी आप चिंता ना कीजिए, इन तीनों सवालों का जवाब कल मैं दूंगा पूरी सभा के अंदर में। अगले दिन सभा लगती है राजा की। तो अकबर पूछता है बीरबल से कि बीरबल, जो कल सवाल मैंने तुमसे पूछे थे उनका जवाब तैयार किया है, उनका जवाब लेकर आए हो? तो बीरबल कहता है कि महाराज उन तीनों सवालों का जवाब मेरा पुत्र देगा, मेरा बेटा देगा। कहता ठीक है। तो उसका जो बेटा होता है बीरबल का, वो बैठ जाता है जमीन पर और अकबर उनसे पूछते हैं कि हाँ बेटा, मेरे तीनों सवालों का जवाब आप दो। कहता महाराज मैं तीनों सवालों का जवाब देता हूँ, लेकिन जैसा मैं आपको बोलता हूँ वैसा आप पहले कीजिए। आप एक काम कीजिए, पहले एक गिलास में दूध मंगाइए और 1 कटोरी शक्कर मंगाइए। महाराज ऑर्डर दे देते हैं कि जाओ और जैसा ये बच्चा बोल रहा है वैसा करके लाओ। तभी उनके लिए वहाँ पे 1 गिलास दूध और 1 शक्कर कटोरी के अंदर में आ जाती है। बेटा क्या करता है कि शक्कर को दूध में डालता है और उसको घोल देता है। तब वो बेटा बोलता है कि महाराज इस दूध को आप पी के देखिए कैसा है। महाराज दूध पीते हैं और कहते हैं कि दूध तो मीठा है क्योंकि तुमने इसमें शक्कर डाली है। महाराज क्या इसमें शक्कर आपको नज़र आ रही है? कह रहा नहीं, शक्कर तो नज़र नहीं आ रही है, शक्कर तो इसमें घुल चुकी है। तो महाराज आपके पहले सवाल का जवाब यही है कि भगवान हर कण में रहते हैं, हर चीज़ में रहते हैं, हमारे आसपास रहते हैं, हमारे अंदर रहते हैं, लेकिन हमें वो दिखाई नहीं देते हैं। ठीक है, अब मेरे दूसरे सवाल का जवाब दो, भगवान को प्राप्त कैसे किया जा सकता है? तो कहता है कि महाराज उसके लिए आप 1 कटोरी दही की मंगाइए। महाराज आदेश देते हैं और 1 कटोरी दही की आ जाती है। क्या इसके अंदर में आपको कहीं मक्खन दिखाई दे रहा है? महाराज बोलते हैं कि नहीं, मक्खन तो इसमें कहीं नजर नहीं आ रहा, लेकिन हाँ इसको मथने के बाद में इसके अंदर से मक्खन निकाला जा सकता है। तो महाराज आपके दूसरे सवाल का जवाब भी यही है, भगवान को अगर प्राप्त करना है तो उसके लिए कठिन तप करना पड़ेगा, अपने आप को मथना पड़ेगा, तब जाकर भगवान को प्राप्त किया जा सकता है। महाराज खुश होते हैं, कहते हैं कि अब मुझे तीसरे सवाल का जवाब दो। कह रहे महाराज तीसरे सवाल का जो आपका जवाब है कि भगवान करते क्या हैं, उसके लिए आपको मुझे गुरु बनाना पड़ेगा, आपको मुझे गुरु मानना पड़ेगा। महाराज बोलते हैं ठीक है, मैं आज से तुम्हें अपना गुरु मानता हूँ। कह रहे महाराज जब आपने मुझे गुरु मान लिया है तो गुरु का जो स्थान होता है वो नीचे नहीं होता, वो सिंहासन के ऊपर होता है। शिष्य का जो स्थान होता है वो गुरु के चरणों में होता है। तो महाराज मुझे उसके लिए मुझे आपको सिंहासन पर बिठाना पड़ेगा। तो अकबर कहते हैं कि ठीक है, अब मैंने तुम्हें गुरु माना है तो मैं आपके चरणों में बैठता हूँ और आप मेरे सिंहासन पर आइए और मेरे तीसरे सवाल का जवाब दीजिए। जो पुत्र होता है बीरबल का वो सिंहासन पर बैठ जाता है, जो अकबर होते हैं वो नीचे ज़मीन के ऊपर में बैठ जाते हैं। तो कहते हैं कि अब बताओ
कि तीसरे सवाल का जवाब क्या है। महाराज तीसरे सवाल का जवाब यही है, आपने पूछा भगवान करते क्या हैं। भगवान एक पल में जो रंग है उसे राजा बना देते हैं और जो राजा है उसे रंग बना देते हैं। आप माने या ना माने, भगवान हम सबके अंदर हैं, सबके अंदर में वास करते हैं। अगर हम सच्चे मन से प्रार्थना करें तो भगवान की प्राप्ति भी होती है और भगवान को पाया भी जाता है और भगवान का एहसास भी होता है। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो कमेंट कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय फॉर।